everyone. This is our midweek trip to the रास्ता कैफ़े. रास्ता कैफ़े जाने के लिए आपको नाइस रोड से होके जाना पड़ता है. As soon as आप नाइस रोड क्रॉस करेंगे, you will directly hit the बेंगलुरु मैसूर हाईवे. ये हाईवे अपने आप में बहुत ही ब्यूटीफुल है. I mean, just look at the clouds. It was worth a drive. So if you're looking for a short drive across Bangalore, I would definitely recommend this Bengaluru Mysore highway. Wow, just look at those palm trees. It's so soothing and relaxing to pass by these bushes. और ये हम फाइनली पहुंच चुके हैं रास्ता कैफ़े. So Rasta Cafe, this was actually established in 2012. Bengaluru Highway पे ये इसका first branch है and second branch is there already in Delhi, Hoj Khas. It has the second branch. And Rasta Cafe is known for its beauty, the kind of greenery that they have grown around. It's very calm and serene over here. It's enclosed, so you would not hear much of the traffic. और एक्चुअली इन्होंने रास्ता बहुत ही सुंदर बनाया है. हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे हमें ना हल्का हल्का म्यूज़िक सुनाई दे रहा था अंदर से. सो जस्ट फॉर द म्यूज़िक लवर्स, सो रास्ता कैफ़े जनरली प्लेज द रॉक. सो जब हम वहाँ पहुँचे, दैट्स व्हाट वाज देयर प्लेइंग. और ये है इसके अंदर का इंटीरियर. ट्रस्ट मी, बिकॉज वी डू प्लान ऑन हैविंग वन ऑफ सच कैफ़ेज. हम तो बहुत इंस्पायर हो जाते हैं किसी भी अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर को देख के. सो या, इट वॉज रियली प्रिटी एंड ब्यूटिफुल. इन्होंने बाहर बेंचेस लगा रखे हैं एंड देन दे ऑल्सो हैव दिस ब्यूटिफुल आउटसाइड थिंग.